नमस्ते दोस्तों, सर्दी, खाँसी, बुखार लग गया है, ये सुपर सिंपल कलर एक्यूप्रेशर ट्रीटमेंट ट्राई कीजिए। सिर्फ मार्कर से कलर लगाइए। जैसे वीडियो में दिखाया गया है, ध्यान से देखिए। दोनों हाथों के दोनों अंगूठों के जोड़ों पर, दोनों जॉइंट पर ब्लैक कलर लगाना है। दोनों हाथ के इंडेक्स फिंगर के अपर जॉइंट में, नेल के बाहर वाले जॉइंट में आपको ब्लैक कलर लगाना है और ये बुखार और इन्फेक्शन को कंट्रोल करता है। और साथ ही मिडिल वाले जॉइंट पर आपको ग्रीन कलर लगाना है, ये फीवर के लिए अच्छा रहता है। लोअर जॉइंट पर ये पाम के पास वाला जो जॉइंट पर इसका वो लगाना है। थ्रोट इन्फेक्शन, कफ एंड कोल्ड को ठीक करेगा। सुबह लगाइए, 6 से 8 घंटा रखे रहिए, 3 से 5 दिन कंटिन्यू करिए, रिजल्ट पक्का मिलेगा। कमेंट में बताओ कैसा लगा। लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करो। जय हिंद।